एक बार फिर आपके सामने हाजिर है। आज हम बात करेंगे 817 JOIT। आपको पता ही है कि आज से जो आपकी JOIT 817 की टाइपिंग टेस्ट पे जो स्टे लगा था उसे पुनः स्टार्ट कर दिया गया है। तो सबसे पहले ऑल द बेस्ट उन सभी के लिए जिनकी टाइपिंग टेस्ट रह गई थी। तो मैंने एक वीडियो कुछ दिन पहले भी अपलोड किया था जिसमें मैंने अपना पर्सनल एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर किया था, लेकिन उसमें कुछ एक बातें रह गई थी जो मैं आपसे शेयर नहीं कर सका, जो मुझे लगा कि वो ज़रूरी है जिनका टाइपिंग टेस्ट होने वाला है। तो आज हम उसी के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले हैं कि कुछ एक बातें तो हमने जो डिस्कस कर ली थी, आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं। मैंने इसी वीडियो में डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे उसका लिंक दिया है, आप वहां से जाके भी उस वीडियो को भी देख सकते हैं। आपको उस वीडियो से भी काफ़ी अच्छी जानकारी मिलेगी, लेकिन कुछ बातें जो उसमें नहीं है वो मैं इसमें बताने जा रहा हूँ। तो पहले बात करते हैं, जो हमारी टाइपिंग टेस्ट है उसमें कई सवाल होते हैं हमें, क्योंकि सबसे बड़ा सवाल जो मैंने ये पाया है, मुझसे कई स्टूडेंट्स ने पूछा भी है कि बैक स्पेस का यूज़ हम कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। तो मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि बैक स्पेस का यूज़ हम कर सकते हैं, 1 2 3 बार नहीं, जितनी बार आप चाहे उतनी बार कर सकते हैं। ठीक है, तो इसमें कोई इश्यू नहीं है, आप बैक स्पेस का यूज़ कर सकते हैं। बिना बैक स्पेस के अगर आप करें तो इतनी एक्यूरेसी शायद ही किसी की होती होगी। बैक स्पेस का यूज़ कर नहीं है, जिसको बैक स्पेस यूज़ करने की आदत, वो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर आप यूज़ करते हैं बैक स्पेस तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप यूज़ कर सकते हैं। दूसरी बात है लाइन स्किप की। लाइन स्किप को लेके भी बहुत सा डर है स्टूडेंट्स के बीच। लाइन स्किप होगी तो क्या होगा? तो पहली बात तो ये है, अगर लाइन स्किप होती है तो उसमें जितने आपके स्ट्रोक्स होते हैं उतने वो कट हो जाएंगे। ठीक है, मतलब अगर आपके उसमें 25 स्ट्रोक्स है तो वो 25 स्ट्रोक्स लेस हो जाते हैं। लेकिन उसमें अब कुछ लोग कहते हैं कि लाइन स्किप होने पे सीधे ही बाहर हो जाते हैं। ऐसा कुछ नहीं है। ऐसा तभी हो सकता है अगर आपके टाइपिंग टेस्ट पे बहुत सारे टाइपिंग टेस्ट को बच्चे क्वालिफाई कर जाते हैं, तब ऐसा हो सकता है। और वो भी डिपेंड करता है HPPSC पे, क्योंकि उन्होंने ऐसा कुछ भी नहीं कहा है। और इस पे कुछ जो मैंने पता किया है सोर्सेस के माध्यम से, इस पे RTI भी ली गई थी, लेकिन उन्होंने उसमें भी कुछ स्पष्ट नहीं कहा है इसके बारे में कि क्या इस पे होना है अगर लाइन स्किप हो जाती है किसी की। तो आपको घबराने की बात नहीं है। आपने कोशिश ये करनी है कि आपकी लाइन स्किप ना हो, आपने आराम से टाइपिंग करनी है, क्योंकि वहाँ पे 10 मिनट होते हैं, तो वो 10 मिनट कम नहीं होते हैं, बहुत होते हैं। आपके लिए 1500 स्ट्रोक्स लगाने होते हैं। 1500 स्ट्रोक्स बहुत कम होते हैं अगर देखा जाए तो, लेकिन आपको एक ही कंटिन्यूटी में वो लगाने होते हैं। आपको ऐसा नहीं करना है कि आपने बहुत स्पीड में स्टार्टिंग की। अगर आप स्पीड में स्टार्टिंग करते हैं तो आपकी गलती होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। आपने ये करना है कि आपने जो शुरुआत करनी है वो पहले धीमे धीमे से करनी है। आपकी स्पीड ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगी। आपकी जो स्पीड है, नेचुरल स्पीड है, वो ऑटोमेटिकली आ जाएगी। जब आप शुरुआत में थोड़ा सा धीमे करेंगे तो आपका हाथ बैठ जाता है। ऐसा मेरे साथ भी हुआ है, इसलिए मैं आपके साथ ये शेयर कर रहा हूँ। तो बहुत इजीली आपके वो 1500 स्ट्रोक्स लग जाते हैं। दूसरा है, आपने टाइम पे ज़्यादा ध्यान नहीं देना है। आपने बीच में 1-2 बार टाइम देखना है। जब आपका लगभग 1000 स्ट्रोक्स लग जाएं, आपने जो पेज दिया होगा आपने उस पर एक लाइन मार सकते हैं आप, या थोड़ा सा राउंड कर सकते हैं जहाँ पे आपके 1000 स्ट्रोक्स हो जाते हैं। जब आपके 1500 स्ट्रोक्स जहाँ पे पूरे होंगे वहाँ पे भी आप लाइन मार दें, ताकि आपकी नज़र पड़ जाए कि आपके कितने स्ट्रोक्स हुए हैं। आपको एक बात का ध्यान रखना है, जो स्ट्रोक्स आगे लिखे होते हैं लाइन के आगे, वो नहीं आपने टाइप करने हैं, और ना ही उस पर ज़्यादा ध्यान देना है। आगे बात करते हैं एरर काउंट की। एरर कैसे काउंट होते हैं? आपकी मिस्टेक्स जो होती हैं,
जैसे 1500 स्ट्रोक्स होंगे, मैं इजीली बताऊंगा आपको। जो 1500 स्ट्रोक्स आपने मारने होते हैं, आपको जो छूट होती है आपको 100 स्ट्रोक्स पे 1 एरर की होती है। ठीक है, 1500 स्ट्रोक्स होते हैं तो आपको 15 एरर्स माफ़ होते हैं। तो अगर आपके 1500 स्ट्रोक्स लगे हैं और आपके 15 एरर हैं तो आप क्वालिफाई हो जाते हैं उस भी सिचुएशन में। आपके ठीक अगर 1500 मान लो 1500 स्ट्रोक्स लगे हैं, 1501 और 15 गलतियां हैं उसमें, तो आप क्वालिफाई कर जाएंगे टाइपिंग टेस्ट को। तो इसमें कुछ नहीं है, 15 गलतियां बहुत होती है, इतनी होती नहीं है। अगर मैं अपनी बात करूं तो मैंने आपको दिखाया था, मेरे 2069 स्ट्रोक्स लगे थे तो उसमें मेरे 7 एरर्स थे ओनली। तो काफ़ी अच्छा था, इजीली। मुझे भी ऐसा नहीं है, कुछ कहते हैं कि आपको डरना नहीं है, मतलब हम कोशिश कर सकते हैं कि हम डरे नहीं, लेकिन जो नेचुरल सी प्रोसेस होती है, थोड़ा सा नर्वसनेस होती है हमारे पे, बेरोज़गारी का, हमारे फैमिली प्रेशर होता है, बहुत सारी चीज़ें होती है जिसके कारण हमारे बीच में हमारे दिमाग कहीं ना कहीं स्ट्रेस में आ जाता है। लेकिन आपने उन बातों को नहीं सोचना है, आपने बस ध्यान इतना ही रखना है कि मैंने ये टाइप करना है और बस करना है। ऐसा सोचना है कि मैं घर पे टाइप कर रहा हूँ, तो आपके वो इजीली हो जाएंगे। और इसमें कुछ लोग कहते हैं, आपको कुछ लोग डिमोटिवेट भी करेंगे, आपने उनकी बातों पे ध्यान नहीं देना है। कुछ लोग कहेंगे आपको, मान लीजिए आपकी स्पीड घर पे 32 आ रही है, तो कुछ लोग कहेंगे आपसे कि अगर आपकी घर में 32 आ रही है तो वहाँ पे आपकी 25 आएगी। ऐसा ज़रूरी नहीं है ऐसा ही हो। अगर आपके घर पे 32 आ रही है तो इन प्रेशर हो सकता है आपके, जब आप वहाँ कर रहे हो तो 33 35 भी आए, हो सकता है। अगर 35 ना भी आए तो एटलीस्ट 31 30 के करीब तो आपकी आ ही जाएगी। अगर मैं अपनी बात करूं तो मेरी जो घर पे स्पीड थी वो 42 45 के करीब थी। एवरेजन जो थी वो 42 43 थी, लेकिन वहाँ पे मेरी जो स्पीड है वो 40 के करीब तो निकली ही है। 2000 स्ट्रोक्स मैंने मारे हैं तो वो 40 के करीब होते हैं, 40 प्लस होते हैं। तो ऐसा नहीं है, ज़्यादा स्पीड आपकी कम नहीं होगी। अगर थोड़ी कम होती है तो वो 1-2% का उसमें फ़र्क पड़ता है। तो अगर आप फर्स्ट अटैम्प्ट है, तो जिनका फर्स्ट अटैम्प्ट नहीं हुआ है, मैक्सिमम लोग वो आपको ज़्यादा डराते हैं, मैंने ये पाया है। क्योंकि वो कहते हैं कि आपका पहले अटैम्प्ट में नहीं होता है, बहुत टफ होता है। ऐसा कुछ नहीं है, हर इंडिविजुअल का अलग अलग होता है। अगर उनका नहीं हुआ है फर्स्ट अटैम्प्ट में तो ज़रूरी नहीं है कि आपका भी नहीं हो, आपका हो जाएगा। आप विश्वास रखिए अपने ऊपर और अच्छे से करें। ऑल द बेस्ट आप सभी के लिए। अगर कोई प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट कर सकते हैं और वीडियो को लाइक कीजिए अगर वीडियो अच्छी लगी हो। चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हम आपके लिए आपकी यूज़फुल की वीडियोस लगातार लाते रहें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।